वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यूनिक फूड विथ रीमा। आज मैं तैयारी करने को जाऊँगी गोटे बहुत पॉपुलर इंडियन रेसिपी जार ना हूँ समोसा। प्राय समस्ते भावती समोसा तैयारी करने बहुत कष्ट, किंतु आज मुझे बहुत कम समय आउ कम सामग्री रे तैयारी कर देखी। तेबे चलतु आज ये मजेदार रेसिपी जानी नबा। समोसा तैयारी करने एठी मु प्रथमे 3 कप मैदा नहीं। से स्वाद अनुसार लुण पकई नबा। लुण को मैदा साथी भल भाव में मिसई नाला से आम गोटे चमच कला जीरा पकई नबा। देखो ये मुझे कला जीरा को पकई नौची। एबे आपको भी भल भाव में मिसई नबा। एठी आमे 2 ରୁ 3 चमच तेल पकई नबा। आपण चाहिए घी भी पकई पारिबे। एबे आपको हाथ साहाय्य भल भाव में मिसई नबा। देखंतु एठी मु मिसई नौची। देखंतु एठी मु भल भाव में मिसई नेची आ एमती हाथ रे मुठा करी देखुची ये ठीक भाव में बांधी होउची। आपण देखि पारुथिबे ता माने भल भाव में मिसई गलानी। एबे आमे एथिरे अल्प अल्प पानी दे गोटे डो प्रस्तुत करनबा। एठी हमर डो प्रस्तुत हो सारानी। एबे आको आमे कवर बंद करी गोटे कि 2 मिनिट पर्यंत रखी नबा। सेही समय रे चलंतु स्टफिंग तैयारी करनबा। सेति पय गैस ऑन करी गोटे पैन बसैबा। सेतिरे गोटे कि 2 चमच तेल पकई नबा। तेल टिके गरम हो गले सेतिरे आमे गोटे कप बादाम पकई नबा। बादाम को आमे से पर्यंत फ्राई करिबा जे पर्यंत बादाम रो कलर चेंज न हो जाइछि। आपण एटी देखि पारथिबे बादाम गुड़िक कलर चेंज हो गलानी। एबे आको गोटे प्लेट को काढ़ी नबा और सेम पैन रे आउ 2 चमच तेल पकई नबा। तेल टिके गरम हो गले सेतिरे गोटे चमच जीरा पकई नबा। गोटे चमच रसुण, गोटे चमच अदा भी पकई नबा। अदा रसुण को एठी मु ग्रेट करि नेछि आ गोटे चमच कंचा लंका को पकई नबा। ए सब को एबे गोटे कि 2 मिनिट पर्यंत टिके फ्राई करबा। गोटे 2 मिनिट एठी हो जाइछि। एबे सेतिरे आमे पियाज को पकई नबा। एठी मु गोटे पियाज को आगरु छोट छोट करी काटी रखिथिली। पियाज को सॉफ्ट हवा जाए फ्राई करबा। एठी हमर पियाज देखंतु सॉफ्ट हो गलानी। एबे सेतिरे आमे सब मसला गुड़िक पकई नबा। मसला एठी मु नेइछि गोटे चमच लंका गुंड, हाफ चमच हळदी गुंड, गोटे चमच धनिया गुंड, हाफ चमच चाट मसला। लास्ट रे सेतिरे स्वाद अनुसार लुण पकई नबा और भल भाव में मिसई दबा ए सब को। सेतिरे आमे अल्प टिके पानी दे दबा आ गोटे कि 2 मिनिट पर्यंत टिके फ्राई करबा। ये आपण देखि पारथिबे मसला गुड़िक आमर हो गलानी। एबे सेतिरे आमे आलू गुड़िक पकई नबा। आलू को मु आगुरु सिझेकी रखिथिली। एमती हाथ साहाय्य रे एमती खंड खंड करी पकई नबा। ए सब को एबे भल भाव में मिसई नबा। एठी हमर आलू गुड़िक मसला सहित भल भाव में मिसई गलानी। एबे सेतिरे आमे बादाम गुड़िक पकई नबा आ आको भी भल भाव में मिसई नबा। गैस रो फ्लेम एठी मीडियम रखिकी ए सब को मिसई नबा भल भाव में। एठी हमर स्टफिंग पूरा बिल्कुल रेडी हो गलानी। एबे आको गोटे प्लेट को काढ़ी नबा। आपण एठी देखि पारथिबे मु आको गोटे प्लेट को काढ़ी नेइछि। एबे चलंतु डो को चेक करनबा। देखंतु एठी डो पूरा सॉफ्ट हो जाइछि। एबे आउ टिके आको चकट नबा हाथ साहाय्य रे। एबे आको आमे बल्स तैयारी करनबा। आको बेसी छोट बल्स करबानी कि बेसी बड़ भी करबानी, मीडियम साइज रे नबा। देखंतु एठी मु नेइछि केते साइज रो आपण देखि पारुथिबे। सेही परि भाबे रे सब गुडी को एमती तैयारी कर नेइछि। एबे चलंतु आको बेली नबा। सेति गोटे बल्स आनी से अल्प टिके मैदा लगे एमती बेली नबा। आपण देखि पारुथिबे एको लंबा शेप रे एमती बेलिबा। ता मझिरे एमती छुरी साहाय्य रे एमती दुई फाळ करि नबा।
ସେଥିରେ ଆମେ ଷ୍ଟଫିଂ ଭର୍ତ୍ତି କରିବା। ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ସାଇଡ଼୍କୁ ଏମିତି ଉଠାଇ ନେବା। ଗୋଟେ ସାଇଡ଼୍ ଆମେ ଛୁରୀରେ କାଟିଲେ ସେଇପଟ ସାଇଡ଼୍ରେ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ପାଣି ଲଗାଇ ନେବା। ତାପରେ ଏମିତି ଦେଖନ୍ତୁ ଫୋଲ୍ଡ କରିବେ। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ କେମିତି କରୁଛି, ଆପଣ ଏମିତି ଫୋଲ୍ଡ କରିନେବେ। ତାପରେ ହାତ ସାହାଯ୍ୟରେ ଏମିତି ତାକୁ ଟିକେ ଟିକେ ଚାପି ନେବା, ଯେମିତି ବିଲକୁଲ ନ ଫିଟିବ। ଦେଖନ୍ତୁ ଏ କେମିତି କାହାଳି ଟାଇପ୍ର ହେଇଗଲାଣି ନା। ଏବେ ସେଥିରେ ଆମେ ଷ୍ଟଫିଂ ଭର୍ତ୍ତି କରିନେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ମୁଁ ଷ୍ଟଫିଂ ଭର୍ତ୍ତି କରିନେଉଛି। ଷ୍ଟଫିଂ ଭର୍ତ୍ତି କରିସାରି ପୁଣି ଚାରିପଟେ ପାଣି ଲଗାଇ ତାକୁ ସିଲ୍ କରିନେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ମୁଁ ଏଠି ପାଣି ଲଗାଇ ନେଉଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏମିତି ସିଲ୍ କରିନେବା। ଆକୁ ଏମିତି ଭାବରେ ବନ୍ଦ କରିବା ଯେମିତି ଆ ଭିତର ଷ୍ଟଫିଂ ଗୁଡ଼ିକ ବାହାରକୁ ବିଲକୁଲ ବି ନ ବାହାରିବ, ଆଉ ଆକୁ ତେଲରେ ପକାଇଲା ବେଳେ ଯେମିତି ନ ଫିଟିଯିବ। ଏଠି ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ମୁଁ ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ସିଲ୍ କରିନେଇଛି। ଇଏ ଆମର ଗୋଟେ ସମୋସା ଏଠି ରେଡ଼ି ହେଇସାରିଛି। ଏହିପରି ଭାବରେ ସବୁଗୁଡ଼ିକ ଆମେ ଏମିତି ତିଆରି କରିନେବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ମୁଁ ସବୁଗୁଡ଼ିକ ତିଆରି କରି ନେଇଛି। ଏବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଆକୁ ଛାଣି ନେବା। ସେଥିପାଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ଅନ୍ କରି ଗୋଟେ ପ୍ୟାନ୍ ବସାଇ ନେବା, ଆଉ ସେଥିରେ ତେଲକୁ ଗରମ ହେବାକୁ ଦେବା। ତେଲ ଏଠି ଆମର ଗରମ ହୋଇଯାଇଛି। ଏବେ ସେଥିରେ ଆମେ ଏହି ସମୋସା ଗୁଡ଼ିକ ପକାଇ ନେବା। ମନେ ରଖିବେ ଆକୁ ଫ୍ରାଏ କଲାବେଳେ ଗ୍ୟାସ୍ର ଫ୍ଲେମ୍ ମିଡ଼ିୟମ୍ ରଖିବେ, ନହେଲେ ଏ ଉପର ଆଡ଼ୁ ଏମିତି ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ବ୍ରାଉନ୍ କଲର୍ ଦେଖାଯିବ, କିନ୍ତୁ ଭିତରୁ କିଛି ବି ସିଝି ନଥିବ। ଆକୁ ଏବେ ଆମେ 5 ରୁ 7 ମିନିଟ୍ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମିଡ଼ିୟମ୍ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ଏମିତି ଫ୍ରାଏ କରିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ଆମର ସମୋସାର କଲର୍ ଚେଞ୍ଜ ହୋଇଗଲାଣି, ଆଉ ଆମ ସମୋସା ବି ଏଠି ବିଲକୁଲ ରେଡ଼ି ହୋଇସାରିଲାଣି। ଏବେ ଆକୁ ଆମେ ଗୋଟେ ପ୍ଲେଟ୍କୁ କାଢ଼ି ନେବା। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଇଏ କେତେ କ୍ରିସ୍ପି ଦେଖାଯାଉଛି, ଆଉ କଲର୍ ବି କେତେ ସୁନ୍ଦର ଆସିଛି। ଇଏ ଆମର ସୁପର ଟେଷ୍ଟି ଆଉ ଚଟପଟା ସମୋସା ଏଠି ଆମର ରେଡ଼ି ହୋଇସାରିଛି। ଆକୁ ଆପଣ ଗ୍ରୀନ୍ ଚଟନି ସହିତ ହେଉ କି କିଛି ଖଟା ମିଠା ସକ୍ସ ସହିତ ହେଉ, ଆକୁ ଯେକୌଣସି ସେଥିରେ ଖାଇଲେ ବି ଟେଷ୍ଟ ବହୁତ ଭଲ ଆସିଥାଏ। ଆଜିର ଏହି ସୁପର ଟେଷ୍ଟି ରେସିପିକୁ ଆପଣ ଗୋଟେ ଥର ଟ୍ରାଏ କରନ୍ତୁ, ଦେଖିବେ ଆପଣଙ୍କୁ ରେସିପି ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିବ। ମୋର ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେମିତି ଲାଗିଲା ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ନିହାତି ଜଣାଇବେ, ଆଉ ମୋ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ବିଲକୁଲ ଭୁଲିବେନି।